हेलो दोस्तों, मेरे पास आज आया है Redmi का Note 10 Pro Max। इस फ़ोन में नो साउंड की प्रॉब्लम है। मैं आपको चेक करा देता हूँ। ये देखिए, यहाँ पे इसमें साउंड बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा है। कॉल पे, स्पीकर पे, म्यूज़िक पे कहीं भी कोई साउंड वर्क नहीं कर रहा है। दोस्तों, होता क्या है कि हमारा जो मेन आईसी होता है, उससे जो साउंड की सप्लाई निकलती है वो ड्राई हो जाती है। नोट 10 प्रो, 11 प्रो, पोको F3 प्रो, X3 प्रो, इन सब फ़ोनों में ये कंपनी से ही प्रॉब्लम है। किसी का साउंड बंद हो जाता है, किसी का कैमरा बंद हो जाता है, किसी का टच बंद हो जाता है। ये देखिए दोस्तों, मैं इसके साउंड आपको चेक करा दिया है। इसका साउंड बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा है। मैं देखिए, तो आज मैं इसको रिपेयर करने वाला हूँ और स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप साउंड को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, वैसे तो बेसिकली साउंड की जो प्रॉब्लम है वो स्पीकर से आती है या साउंड आईसी से आती है, नहीं तो फिर सीपीयू से आती है। हम चेक करेंगे। पहले हम इसको खोल लेते हैं। हॉट एयर गन से इसको खोलेंगे हम। कि कांच का इसका बैक ग्लास होता है, हल्के से हम उठा के। दोस्तों, मैंने वीडियो की स्पीड को थोड़ा बढ़ा दिया है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। देखिए दोस्तों, फैल्कन डाल के मैं थोड़ा सा इसको हल्का घटा लूँगा। ये देखिए, हमारा बैक ग्लास हट गया है। अब मैं जल्दी से इसके स्क्रू खोल लेता हूँ, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो, इसलिए मैंने वीडियो की स्पीड को जो है वो बढ़ा दिया है। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। देखिए, मैं इसको खोल लेता हूँ अब, और बहुत ही ध्यान से खोलना है दोस्तों, क्योंकि फिंगरप्रिंट का पत्ता होता है वो कट जाता है कभी कभी। अब इसका सारा सामान मैं एक बॉक्स में निकाल लेता हूँ। दोस्तों, इसमें दिक्कत आती है सीपीयू की। सीपीयू से प्रॉब्लम है इस फ़ोन में। मैं पहले भी ऐसे बहुत सारे फ़ोन बना चुका हूँ जिसमें ज़्यादातर जो प्रॉब्लम आती है वो सीपीयू से आती है। दोस्तों, कुछ टेक्नीशियन भाई हैं जो सीपीयू बनाते हुए डरते हैं। बिल्कुल डरना नहीं है, सीपीयू बनाना कोई बड़ी बात नहीं है। अब मैं शील्ड को हटा लेता हूँ और जहाँ सीपीयू, मैं माइक्रोस्कोप पे आपको आ जाता हूँ, अपने माइक्रोस्कोप पे। दोस्तों, ये देखिए, ये जो मेरा माइक्रोस्कोप है, ये मेरा कैमरा सामने ही लगा हुआ है लैपटॉप पे। मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं अपना कैमरा चालू करता हूँ अब लैपटॉप का। RF4 2K फुल HD में मैंने कैमरा लिया हुआ है RF4 का। ये बहुत ही बढ़िया और बेस्ट क्वालिटी का वीडियो बना के देता है दोस्तों। ये देखिए, ये जो वीडियो पे लाइन आ रही है दोस्तों, ये हाई कंट्रास्ट यानी कि हाई लाइट की वजह से आ रही हैं। जो मेरा माइक्रोस्कोप का लाइट है वो बहुत ज़्यादा तेज़ है। ये देखिए, अब मैं आपको सीधा इसके लैपटॉप की स्क्रीन पर लेके चलता हूँ। ये देखिए, हमारा जो सीपीयू के ऊपर जो शील्ड है, पहले हम उसको काटेंगे। बहुत ही ध्यान से काटना है शील्ड। ये देखिए, कटर से मैं इसको काट लेता हूँ और फिर नोच प्लास के कटर से मैं इसको हटा लूँगा जो सीपीयू के ऊपर की शील्ड है। दोस्तों, जहाँ सीपीयू के साइडों में जो लाइनें होती हैं, जब नोच प्लास से आप इसकी शील्ड को हटाएं तो बहुत ही ध्यान से हटाना है, क्योंकि वो लाइनें कट जाती हैं कभी कभी। फिर आपके लिए काम बढ़ जाएगा। एक भी लाइन कट गई तो आपका सेट ऑन नहीं होगा, आप डेड कंडीशन में रहेगा। बहुत ही ध्यान से कटर चलाना है और ध्यान रखना है कि कटर चलाते हुए आईसी में ना घुसे। ये हमारा सक्सेसफुली कट गया है। अब एक लाइन में इस पर बना देता हूँ दोस्तों, हल्की सी। और ये लाइन, इसको हम इकसार काट लेते हैं। दोस्तों, हम इसको पूरा प्लास से पूरी ही शील्ड को हटाएंगे, क्योंकि इसके नीचे जहाँ से मैंने निशान लगाया था साइड में कुछ नहीं है। अब हल्के से हम इसको ट्यूबवेल का, दोस्तों ये प्लास है, बहुत ही अच्छा प्लास है। कटर प्लास इसको बोलते हैं, कटर प्लास। एक वो प्लास आता है जो टेक्नीशियन लोग यूज़ करते हैं, इलेक्ट्रीशियन लोग। ये कटर प्लास है जो बेसिकली ये शील्ड काटने के लिए यूज़ होता है। दोस्तों, अगर हल्का फुल्का आपका जो नीचे का प्रिंट है वो हट जाए तो हम उस पर यूवी मार्क्स पहले लगाएंगे। दोस्तों, उसमें क्या होता है कि ग्लू भर जाती है, हमारी जो फ्लक्स होती है वो भर जाती है। पहले हम इसको अच्छी तरीके से पूरे को उतारेंगे। कोई बात नहीं, इसके नीचे कोई सप्लाई वगैरह कोई साइड से नहीं जा रही है, ये बिल्कुल सेफ़ है। आप इसको हटा सकते हो। हटाने के बाद दोस्तों, इसको हमें कवर ज़रूर करना है। ये जो हमारा जो डैमेज हो चुका है प्रिंट हमारा, ये मदरबोर्ड के ऊपर की लेयर होती है, बहुत हल्की लेयर होती है दोस्तों ये।
या तो हीट करके निकालना पड़ता है। हीट करने से ये देखिए ये यूवी मार्क्स है मेरा 2UL का, बहुत ही बेस्ट क्वालिटी का ये 2UL का यूवी मार्क्स है। तो ये इससे हम इस पूरी जगह को जो हमारी छूट गई है उसको पूरा कर देंगे, भर देंगे पूरा, और हम यूवी लाइट से इसको सुखा देंगे। दोस्तों ये बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है, बहुत जल्दी सूख जाता है। ये देखिए हमारा ये मार्क्स सूख गया। अब हमें अपना CPU खोलना है। दोस्तों CPU खोलते वक्त हमको ध्यान रखना है कि ज़्यादा देर हमको CPU को हीट नहीं देना है। हमारी हीट जो है वो 330 पे रहेगी और एयर रहेगी 25 पे। DW 857 प्लस का मैं SMD यूज़ कर रहा हूँ। दोस्तों मैंने टाइमर लगाया हुआ है फ़ोन में कि 45 सेकंड से 60 सेकंड के बीच में हमें CPU हटा देना है बोर्ड से। CPU को ज़्यादा हीट नहीं करना है, 1 मिनट प्लस हीट नहीं जाना चाहिए इस बोर्ड में। बहुत हल्का CPU होता है, ये बहुत जल्दी मर जाता है। ये देखिए हमारा CPU हट चुका है मदरबोर्ड से। मैं आपको क्लियर करके दिखा देता हूँ थोड़ा सा। ये देखिए हमारे जो CPU के प्रिंट है वो बिल्कुल सेफ़ है, मदरबोर्ड के भी और CPU के भी। दोस्तों अब हमको इसको सेकंड स्टेप इसका ग्लू क्लीन करना है। जल्दी से हम इसका ग्लू क्लीन कर लेंगे। पहले मोटा मोटा ग्लू जो है वो आयरन से हटा लेंगे। दोस्तों ध्यान रहे साइडों में रेजिस्टेंस लगे हुए होते हैं, कॉइल्स लगी हुई होती हैं, वो हमारी ना हिले तो ज़्यादा बेटर रहेगा, वरना आपके लिए काम बढ़ जाएगा। बहुत ही हल्के हाथ से इसको रगड़ना है। ये देखिए ये जो इसका ग्लू होता है मोटा मोटा, पहले हम वो साफ़ कर लेंगे। हमने साफ़ कर लिया, अब हम इसको ब्रश से क्लीन करेंगे। दोस्तों जो ये प्रिंट हमारे सिल्वर प्रिंट है ये सारे के सारे एक समान होने चाहिए। कोई भी जेड ब्लैक या ब्लैक नहीं होना चाहिए, हल्का भी डार्क ब्लैक नहीं होना चाहिए प्रिंट। क्योंकि दोस्तों ये वही प्रिंट होते हैं जो ड्राई प्रिंट होते हैं, जिसकी वजह से CPU की सप्लाई रुक जाती हैं। हमारा कैमरा, साउंड, नेटवर्क, बहुत सारे इशू जो CPU से सप्लाई होती है वो ड्राई होने की वजह से आ जाते हैं। दोस्तों ये बेसिकली किसी किसी फ़ोन में होता है। दोस्तों सारे फ़ोनों में ये दिक्कत नहीं होती है कि अब साउंड के लिए कोई दिक्कत आया, उसमें स्पीकर की प्रॉब्लम है और आपने CPU खोल दिया। पहले हमको चेक करना है कि मॉडल कौन सा है। ये देखिए जो प्रिंट है ब्लैक हो रहे हैं, इनको पहले हम हल्के हल्के थोड़ा सा स्क्रैच करके सिल्वर करेंगे और उसके बाद इस पर PPD लगा के और हम इसको फिर सिल्वर प्रिंट बनाएंगे जैसा था पहले। ध्यान रहे कोई भी प्रिंट निकलना नहीं चाहिए, हल्का हल्का स्क्रैच कर लेंगे। मैंने थोड़ी स्पीड को बढ़ा दिया है, जितने भी सारे ब्लैक प्रिंट थे मैंने स्क्रैच कर लिए थे जल्दी जल्दी। दोस्तों आपको भी ऐसे ही करना है, थोड़ा इसमें टाइम लगेगा लेकिन आपका जो काम है वो 99% आपका सक्सेसफुल होने का चांस रहेगा। अब देखिए PPD लगा के मैं इनको सबको एक दफ़े आयरन की मदद से सब पे PPD फिरा दूँगा और इनको सिल्वर कर लूँगा। ये देखिए दोस्तों, और फिर हमें इसको साफ़ करना है। दोस्तों जितनी अच्छी आपकी सफाई होगी, आपकी हैंड फिनिश होगी, आपके CPU के सक्सेसफुल होने के उतने ही ज़्यादा चांसेस रहते हैं। ध्यान रहे कोई भी CPU बनाते हुए कोई जल्दीबाजी ना करें। वीडियो 22 मिनट का है लेकिन ये वीडियो तकरीबन मेरा 1 घंटे का समथिंग बना था, जिसको मुझे काट पीट के 22 मिनट का करना पड़ा। क्योंकि दोस्तों ज़्यादा लंबे वीडियो में ज़्यादा देर तक तो ना तो मैं बोल पाऊँगा और ना ही ज़्यादा देर तक आप वीडियो देख पाओगे। दोस्तों जितना हो सके मैंने अपने वीडियो को कट करके अच्छे से समझाने की कोशिश की है। तो ध्यान रहे कि जितना ही आपका टाइम लगेगा 1 से 1.5 घंटा, उतना ही बढ़िया आपका CPU बनेगा। कोई जल्दीबाजी नहीं करनी, कुछ नहीं करनी है। बहुत ही हल्के हाथ से आपको इनके प्रिंट को, मदरबोर्ड के प्रिंट को, CPU के प्रिंट को ये देखिए साफ़ करना है। मैंने देखिए मेरे एक भी प्रिंट मेरा इसमें ड्राई नहीं है, सारे प्रिंट। एक बार मैं हाई जूम पे इसको चेक कर लेता हूँ कि जो मेरे प्रिंट हैं वो सारे, ये देखिए 2-3 प्रिंट हैं जो ड्राई थे, उनको हम स्क्रैच करके बारीक वाले आयरन से उसको हम भर देंगे PPD से। दोस्तों एक भी प्रिंट आपका ब्लैक नहीं रहना चाहिए। जहाँ भी प्रिंट आपका ब्लैक है वहाँ PPD लगाइए और उसको दोबारा से शोल्ड करिए। शोल्ड करने से होगा क्या, वो सिल्वर हो जाएगा और आपका प्रिंट मजबूत हो जाएगा। जब आप इस पर CPU बिठाओगे तो सारे प्रिंट कनेक्टेड हो जाएंगे। दोस्तों एक भी प्रिंट आपका कनेक्ट नहीं होगा तो वो जिस लाइन का प्रिंट होगा वहाँ से प्रॉब्लम आएगी। सपोज़ करो वो टच का प्रिंट हुआ तो आपका टच काम ही नहीं करेगा, अगर साउंड का प्रिंट हुआ तो आपका साउंड काम नहीं करेगा। ध्यान रहे कि आप जब CPU का काम करें तो सारे टूल प्रोफेशनल यूज करें, अच्छी क्वालिटी के यूज करें। क्योंकि दोस्तों CPU बनाने का एक बहुत बड़ा काम होता है।
ये देखिए, आप एक बार ख़राब करोगे, 2 बार ख़राब करोगे, लेकिन आपको कोशिश करना चाहिए कि आप 4 बार ख़राब करोगे, लेकिन 4 बार में 5 दफ़े आप बना लोगे। और जब आप बना लोगे तो फिर आपसे CPU ख़राब नहीं होगा। अब मैं CPU आ गया दोस्तों मेरा। अब मैं CPU को CPU के जितनी प्रिंट है, पहले ग्लू साफ़ कर लूँगा अच्छे से। ध्यान रहे दोस्तों, इस पे ऊपर ग्लू के हाथ फिराना है। इसका जो स्किन होता है वो बहुत ही हल्का होता है। मेन काम CPU को साफ़ करना ही होता है। अगर इसकी क्लीनिंग अच्छे से हो गई, समझ लो आपका काम सक्सेसफुल हो गया। अगर इसकी क्लीनिंग अच्छे से नहीं हुई, आपकी स्किन निकल गई है, स्किन ख़राब हो गई, तो आपका CPU ख़राब हो जाएगा। फिर आप बहुत लंबी प्रोसेस है CPU चेंज करने की, उसकी RPM भी क्लीन करो, हार्ड डिस्क फॉर्मेट मारो, तो दोस्तों वो तो बहुत लंबी प्रोसेस में पहुंच जाएगा। इसलिए आप पहले से ही ध्यान करें। और कुछ कस्टमर करवाते भी नहीं है CPU चेंज, क्योंकि बहुत कॉस्टली आता है, कोई पैसा नहीं देता है। अब देखिए यहाँ पे मेरा जो CPU है वो बिल्कुल क्लीन हो चुका है। दोस्तों स्पीड पे मत जाइए वीडियो की। वीडियो को मैंने स्पीड बढ़ाया है, लेकिन ये बहुत देर का काम है, बहुत टाइम लगता है CPU का। मैं सारा जितना भी हमें प्रिंट है सब कुछ स्क्रैच करके, ये देखिए अच्छे से साफ़ कर लेना है। और हमें इन्हें सिल्वर में कन्वर्ट करना है। जितने भी प्रिंट है हमारे वो सिल्वर दिखने चाहिए, सारे साफ़ दिखने चाहिए। कि प्रिंट जो काले काले प्रिंट है, यही हमारे ड्राई प्रिंट है, जिसकी वजह से हमारे फ़ोन में प्रॉब्लम आ रही थी। दोस्तों इन प्रिंट की वजह से कभी कभी फ़ोन डेड भी हो जाता है। मशीन पे DC रीडिंग पे दिखाता है 100 पे जाके 0 हो जाता है, तो ये इन्हीं प्रिंट की वजह से होता है कि CPU बूट नहीं ले पाता है, लो बूटिंग का फॉल्ट आता है। ये देखिए सब पे PPT, अच्छे से PPT मल के दोस्तों आपको इस पे सारे पे PPT लगा के आयरन फिरा लेना है। आयरन फिराने पे आपके सारे प्रिंट सिल्वर हो जाएंगे। ध्यान रखना आयरन को ऊपर ही ऊपर लगाना है, आयरन को ज़्यादा दबा के नहीं चलाना है। उससे क्या होगा कि आपके CPU की स्किन सेफ़ रहेगी। तो CPU की स्किन आपकी जब तक सेफ़ रहेगी, आप उसको 1 बार 2 बार, हालांकि लास्ट है कि 3 बार आप CPU बना सकते हो। तीसरी बार से ज़्यादा CPU अगर आप बनाओगे तो आपका CPU ख़राब हो जाएगा। ध्यान रहे दोस्तों कि अगर आपका सेट ऑन नहीं होता है तो आप दोबारा भी CPU बना सकते हैं। और उसमें होता क्या है कि कोई प्रिंट हमारा छूट जाता है जिससे कनेक्ट नहीं हो पाता है, वो दोबारा से आप डिशोल्ड करके हमें वायर फिरा के अच्छे से CPU को क्लीन करके दोबारा लगा सकते हैं। तो उस कंडीशन में हमारा सेट ऑन भी हो जाता है। लेकिन हमें काम ऐसा करना है कि हमारा सेट एक ही दफ़े में ऑन हो और एक ही दफ़े हमारी जो प्रॉब्लम है, हमारी साउंड की प्रॉब्लम थी इस फ़ोन में, वो सॉल्ट आउट हो जाए। मेरा CPU बिल्कुल क्लीन हो गया। मैं इसको रिवॉल्व करूँगा। देखिए दोस्तों, सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि जिस नंबर का CPU है उसी नंबर के स्टेंसिल से आपको CPU रिवॉल्व करना है। उसमें होगा क्या कि आपका जो CPU है एक ही बार में सक्सेसफुली रिवॉल्व होगा। आपको बार बार रिवॉल्विंग पर टाइम खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। कुछ लोग होते हैं जो ये स्टेंसिल जो है वो 200 रुपये की आती है समथिंग, और आप स्टेंसिल बचाने के चक्कर में अपना फ़ोन ख़राब कर लेते हैं, CPU ख़राब कर लेते हैं यूनिवर्सल स्टेंसिल से। दोस्तों यूनिवर्सल स्टेंसिल होता है छोटी मोटी IC रिवॉल्व करने के लिए। ये देखिए हमारा जो CPU है वो रिवॉल्व हो गया है। अब मैं इसको एक बार और इस पर PPT फिरा के इसकी जो छोटी बड़ी बॉल है, देखिए चेक कर रहा हूँ मैं, ब्लेड से इसको इकसार कर लें और फिर इसको काट के दोबारा से इस पर PPT लगाएं और अच्छे से इसको रिवॉल्व करें ताकि कोई बॉल छोटी बड़ी ना रहे। दोस्तों हो सके जितना कि ब्लेड को ज़्यादा ज़ोर दबा के जमा के ना चलाए, जिससे आपकी स्टेंसिल ख़राब हो जाए। ये देखिए मैंने इस पर PPT दोबारा लगा ली है। अब आपको करना क्या है कि दोबारा से इसको, दोस्तों रिवॉल्विंग के टाइम आपकी हीट 290 रहेगी और एयर रहेगी आपकी 2 पे। दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त आपकी रिवॉल्विंग होने वाली है। ये देखिए ये CPU हमारा सेकंड टाइम में एकदम परफेक्ट रिवॉल्व हुआ है दोस्तों। और मेरा जो सेट है वो एक बार में ऑन होगा इस रिवॉल्विंग पे। दोस्तों कोई प्रिंट मेरा कोई छोटा बड़ा नहीं हुआ है, कोई बॉल मेरी एकदम इकसार है सारी की सारी। ये देखिए दोबारा से मैं हीट मार लूँगा जिससे बॉल इकसार हो जाए बढ़िया से। देखिए हमारा जो CPU है बिल्कुल परफेक्टली बन चुका है। अब आपको थोड़ा सा वेट करना है इसको ठंडा होने का, हाथ नहीं लगाना है। अब मेरा CPU जो ठंडा हो चुका है, मैं इसको निकाल लेता हूँ स्टेंसिल से बाहर और देख लेता हूँ कोई बॉल छोटी बड़ी तो नहीं है। एक बार और हीट मारूंगा इस पर, जिससे कि हमारी जो बॉल है वो सारी की सारी इकसार हो जाएंगी। ये देखिए दोस्तों मेरी बॉल सारी इकसार हो चुकी हैं।
बहुत हल्की हीट मारनी है। मेरा जो CPU है वो इंस्टॉल करने के लिए रेडी है। अब आपको करना क्या है कि इसको ठंडा होने के बाद जो मेरा मदरबोर्ड है उसको मैं ये देखिए एक बार मैं उसको टेढ़ा करके आपको दिखा देता हूँ। एक भी बॉल छोटी बड़ी नहीं हुई है दोस्तों। आप CPU को टेढ़ा करके देखेंगे तो उसकी छोटी बड़ी बॉल आपको दिखाई दे जाएगी। अब देखिए मैं इसको CPU को इंस्टॉल करता हूँ। जिस डायरेक्शन देख लेनी है CPU की पहले कि उस पर जो बॉल बनी हुई होती है CPU की स्क्रीन पे ऊपर, उसकी डायरेक्शन देख के हम दोबारा CPU लगाएंगे। अच्छे से CPU को बिठाएंगे। देखिए दोस्तों बिल्कुल परफेक्ट से हमारे निशान के सेंटर में हमारा CPU बैठा है। हमारी जो हीट रहेगी वो 330 रहेगी और एयर रहेगी 25 पे, और तब हम CPU को लगाएंगे दोस्तों। ये देखिए CPU जो है हमारा वो 1 मिनट के अंदर ही आपको लगाना है, क्योंकि अब हमारी 180 PPD है जो बहुत जल्दी मेल्ट हो जाती है। ये ज़्यादा टाइम नहीं लेती मेल्ट होने में दोस्तों। अभी हमारा CPU हिल गया, मैं इस पर फ्लक्स लगाऊंगा और इसको अच्छे से हिलाऊंगा। इससे क्या होगा कि मेरा CPU बैठ जाएगा, जो बॉल टच नहीं हो रही होगी वो भी बन जाएगी दोस्तों। ये देखिए हमारा जो CPU हिला दिया है मैंने, लास्ट टच दे दिया था, एक बार और हिला देंगे बढ़िया से। हमारा CPU जो है वो अब बढ़िया से बन चुका है, रेडी है। अब इसको मैं एयर फैन की वजह से कूलिंग फ़ैन से ठंडा कर लूँगा दोस्तों। ये देखिए पन्नी हिल रही है, फ़ैन जो है मेरा। अब ये मैं आ गया हूँ। अब इसको दोस्तों इसके कैमरे वैमरे में लगा लेता हूँ। CPU मेरा बिल्कुल परफेक्ट बना है। इस पर सब कुछ लगाने से पहले दोस्तों एक यहाँ पे जो है इसे साफ़ कर लेंगे। साफ़ करने के बाद हमें लगाना है इस पर कूलिंग पेस्ट। आधे से ज़्यादा जो CPU रिटर्न आते हैं ना दोस्तों बनने के बाद, वो कूलिंग पेस्ट ना लगाने की वजह से रिटर्न आते हैं कि कस्टमर 10 दिन के बाद वापस आ जाता है कि भैया फिर से वही दिक्कत हो गई। तो आपको ये गलती नहीं करनी है। CPU जब भी आप कस्टमर को बना के दें तो सबसे पहले उस पर पेस्ट लगाएं, जो हम लैपटॉप के CPU पर यूज़ करते हैं, थर्मल पेस्ट। ये देखिए थर्मल पेस्ट ज़्यादा नहीं लगाना है, थोड़ा सा ही लगाना है। ये इससे आपका CPU कभी रिटर्न नहीं आएगा। जैसे CPU पहले वर्क करता था वैसे ही वर्क करेगा। ये अच्छे वाला पेस्ट आप रखें। ये एक लो क्वालिटी का भी पेस्ट आता है, लेकिन ये अच्छे वाला पेस्ट आप रखेंगे तो आपका जो CPU है वो बढ़िया से वर्क करेगा। कूलिंग उसकी अच्छी होगी तो लैग नहीं करेगा और गेमिंग भी अच्छी होगी उसमें दोस्तों। अब हम इसको पैक करके प्रॉपर से इस पर कैमरे वैमरे इंस्टॉल करेंगे। ये देखिए दोस्तों यहाँ मैंने स्पीड थोड़ी वीडियो की हल्की कर दी है जिससे आपको पूरा समझ में आए। अगर दोस्तों आपको मेरे वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये देखिए दोस्तों मैं अब इस पर शील्ड लगा लूँगा। ये शील्ड जो इसकी मैंने हटाई थी वही इस पर दोबारा लगा लूँगा। अब इस पे दोस्तों हम जो इसका सामान हमने निकाला था सारा, जो इसके कैमरे निकाले थे, वो दोबारा से जहाँ जो कैमरा जहाँ से निकाला था वो वहीं आपको लगाना है। दोस्तों CPU का काम करते टाइम सबसे मेन इम्पोर्टेंट होती है फिनिशिंग, कि आपके हाथ कितना साफ़ है। हाथ आपका हैंड फिनिशिंग जितनी अच्छी होगी ना, उतना ही चांसेस ज़्यादा रहते हैं कि आपका CPU 200% सक्सेसफुल होगा। कोई भारी काम नहीं है, एक बार करोगे, 2 बार करोगे, तीसरी बार में खुद आ जाएगा दोस्तों। हमको सबसे पहले मशीन से CPU की रीडिंग ही चेक करनी होती है। लैपटॉप से भी मैनेज में जाके CPU चेक हो जाता है, डेड फ़ोन में जो डेड होते हैं टेस्टिंग में दोस्तों। ये देखिए मैंने सारे कैमरे वैमरे इस पर इंस्टॉल कर लिए हैं। मैं दोस्तों इसको इसकी जो डिस्प्ले है उसमें लगा के आपको टेस्ट करके दिखाऊंगा कि मेरा सेट ऑन होता है या नहीं। दोस्तों ये सेट ऑन हो ही जाएगा, क्योंकि जितनी सफाई से मैंने इसको बनाया है वो 100% डन वाला रिज़ल्ट देने वाला है ये CPU। दोस्तों आपका टाइम ज़रूर लगेगा। आपका शुरू में 2 घंटा भी लग सकता है, 2.5 घंटा भी लग सकता है, लेकिन आप उससे ना घबराएं। आप जितना इत्मीनान से काम करेंगे उतना ही आपका काम अच्छा होगा।
दोस्तों ये देखिए, इसके ऊपर थोड़ा सा मैं साफ़ कर लेता हूँ और अब लगा के मैं इसको चेक करके दिखाता हूँ कि आपके साउंड आते हैं या नहीं, हमारा जो साउंड प्रॉब्लम थी वो सॉल्यूशन होता है या नहीं। ये देखिए दोस्तों, मैं बूट कर रहा हूँ फ़ोन को और ये मेरा फ़ोन बूट हो गया है। ये देखिए MI लोगो पे आ गया है दोस्तों। ये यहाँ थोड़ा सा वेट करें, फ़ोन आपका ऑन हो जाएगा। एक बार पीछे से थोड़ा सा टच करके देख ले फ़ोन हीट तो नहीं कर रहा, क्योंकि कभी कभी होता है कि आपस में CPU की बॉल शॉर्ट हो जाती है, हमें पता नहीं चलता है, तो फ़ोन हीट करने लगता है बहुत ज़्यादा। तो हम पीछे से अगर मदरबोर्ड को छू के देखेंगे तो अगर हाई हीटिंग होगी तो बहुत ज़्यादा हीट करेगा और नॉर्मल हीटिंग होगी तो नॉर्मल हीट करेगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। अब मैं आपको इसका पहले कैमरा, ये देखिए दोस्तों थोड़ा सा लैग कर रहा है क्योंकि अभी चालू हुआ, मैंने एकदम से कैमरा खोल दिया। कैमरा वैमरा सब ओके है दोस्तों। आपको जब CPU का आप काम करो तो आपको सबसे पहले क्या करना है, सारी चीज़ें से चेक करनी है, क्योंकि ज़्यादातर चीज़ें CPU से कनेक्टेड होती है, सारी की सारी चीज़ें। ये देखिए दोस्तों, हमारे साउंड आ चुके हैं, हमारा साउंड प्रॉपर से अब वर्क करेगा। पीछे से स्पीकर थोड़ा लूज़ हो रहा है। अब देखिए दोस्तों, ये देखिए साउंड आपका प्रॉपर आ रहा है, हमारा साउंड बिल्कुल ओके आ रहा है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। ये देखिए दोस्तों, साउंड हमारे सारे साउंड ओके आ रहे हैं। मैं इसकी रिंग बजा के दिखाता हूँ आपको, देखिए। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। देखिए ये मैंने पैक कर दिया है फ़ोन दोस्तों। पैक करने के बाद मैं एक बार और आपको चेक कराऊंगा इसका साउंड। दोस्तों ओके है साउंड, बिल्कुल साउंड में कोई इशू नहीं है, बिल्कुल ओके आ रहा है।